और यार जब मैं खेलने के बाद घर आता हूँ तो बाहर देख सकूँ इतना प्यारा मौसम हो चुका होता है। ये यार गर्मियों की पहली बारिश हो रही है और यार जब मैं खेल के वापस आ रहा हूँ इतनी ज़्यादा यार ठंडी हवा चल रही होती है और आप मेरे मुंह देख सकते हैं कितने ज़्यादा धूल मिट्टी वगैरह। और यार जल्दी से मैं नीचे जाता हूँ जहाँ बारिश इतनी तेज़ हो रही है। अभी यार ये इतनी तेज़ नहीं है पर ये तेज़ होगी तो सारे भीग जाएंगे। और बाहर मेरी बाइक भी खड़ी हो यार मेरी टेंशन है छत में जो मेरी मुर्गी बैठी कहीं उसके यार अंडे ना ख़राब हो जाए, इसीलिए यार मैं दिल है अभी छत पे जाकर मुर्गी को उठा लूँ और उसके केज के साइड में कपड़ा लगा दूँ। और यार कपड़ा लगाने के बाद ना उसको अंदर पकड़ रख दूँ। और यार 2 मुर्गियाँ और भी पैर हैं उनको भी अभी अंदर बंद करते हैं। और यार मैंने आपसे कहना था कि हमारे यार यूट्यूब में ना तो कोई लाइक आता है ना सब्सक्राइब। यार प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दिया करें। ओके, अल्लाह हाफिज़।